मुसलम ने पूछा अल्लाह मिया मुझे मेरी कौम का सबसे गुनागार बंदा दिखा मूसा तेरी उम्मत का सबसे गुनागार हाँ अल्लाह मेरी उम्मत का सबसे गुनागार फल जगह जाके बैठ जाना जो सबसे पहले गुजरे ना उस जगह से वो तेरी उम्मत का सबसे गुनागार बंदा हो मूसली सलाम बैठ गया दूर से एक बंदा आता नजर आया बुढ़ापा है सफेद बाल है उम्र भी काफी है आ रहा है मूसली ने देखा इस्तेफार पढ़ना शुरू कर दिया या ला, अब मुझे वो बंदा दिखा जो मेरी उम्मत का सबसे नेक हो वहीं जाकर बैठ जाना आज जो सबसे पहले गुजरे वो तेरी उम्मत का सबसे नेक आदमी बैठ गए टिकटी लगी है दूर से एक आदमी नजर आया आँखों को झपका गौर से देखा अल्लाह ये क्या खाया पलट बंदा तो वो ही लग रहा जो कल गुजरा था और मेरी उम्मत का सबसे गुनागार था आज भी लगता वही है दो शक्ल एक शक्ल के दो आदमी है या वही बंदा है और मूसा क्या देख रहे हो अल्लाह ये तो वही बंदा लगता है जो कल गुजरा आपने कहा था तो मेरी उम्मत का सबसे गुनागार है अल्लाह ने फरमाया हाँ हाँ मूसा वही बंदा है या कल तो ये सारी उम्मत का गुनाहगार है मूसा हाँ तेरी उम्मत का आज सबसे नेक भी यही अल्लाह क्या हुआ फरमाया एक मामला हुआ उस एक मामले ने काया पलट दी जो सबसे नीचे था सबसे ऊपर कर दिया वहां देर नहीं लगती खुदा की कसम मैं कह रहा हूं ना किसी को बुरा ना कहा करो एक लम्हे में फैसले होते एक लम्हे में मूसा सलाम ने कहा अल्लाह क्या हुआ फरमाया जब ये कल यहाँ से गया ना मूसा यहाँ से गया घर की तरफ तो एक छोटा बच्चा है बच्चे ने उंगली पट्टी पकड़ी और कहने लगा अब्बा मुझे भी साथ ले चलो बच्चा उंगली पकड़ के साथ साथ चला चलते चलते बच्चे ने कहा इतना बड़ा जंगल इससे बड़ी भी कोई चीज है तो इसके बाप ने कहा समंदर बहुत बड़ा है उसने कहा बाप समंदरों जमीनों से भी कोई बड़ी चीज है तो इसके अब्बे ने कहा बेटा आसमान बहुत बड़ा है तो बच्चा था फिर सवाल कर दिया कहने लगा अब्बा आसमानों से भी बड़ी कोई चीज है तो बाप की चीख निकल गई और रो आसमान की तरफ देख के कहता है हाँ बेटा तेरे बाप के गुना आसमानों से भी ज्यादा है जब रोया ना बस वो एक लम्हा एक लम्हा होता है जो सदियों की खताओं को मिटा देता है उसी लम्हे उस बंदे ने तवज्जो तो तो की अल्लाह मैं कितना धंधा तेरी तीन नाफरमानियों की मुझे माफ कर दे तो का दरवाजा तो खुला हर वक्त कहने लगे बच्चा चुप नहीं हुआ अगला सवाल कर दिया अब्बा तेरे जो गुनाह जमीनों आसमान से ज्यादा है तो अब्बा बता तेरे गुनाहों से बड़ी भी कोई चीज है तो बाप की जोर से चीज निकली उम्मीद भरी निकाह आसमान की तरफ देख कर कहने लगा हाँ हाँ मेरे बेटे मेरे रब की रहमत मेरे गुनाहों से भी बड़ी है जब उसने ये कहा मेरी रहमत को जोश आ गया और मैंने कहा जब वो मानता है मैं रहीन हूं तो रहम न करू ये हो नहीं सकता उसने रहम मांगा मैंने कर दिया और मेरा उसूल ये है कि जब तो कबूल करता हूँ तो जितने गुना होते हैं उतनी नेकिया नामा में लिखता हूँ युब आतना इसके गुना पूरी उम्मत में सबसे ज्यादा थे वो सारे गुना जब नेकिया बन गए तो ये एक ही रात में पूरी उम्मत में सबसे नेक इंसान बन गया तो वो सच्ची तौबा मैंने तौबा ऐसे कहीं तौबा मेरी जाम शिकन जाम मेरा तौबा शिकन सामने ढेर पड़े हैं पैमानों के खुदा की कसम उसका दर बंद नहीं होता